बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे पास दोस्तों ये है हुंडई टुसान 2020 मॉडल है और चली हुई है 2.5 लाख किलोमीटर। इसके अंदर इशू ये है, इस गाड़ी की फ्यूल एवरेज 3-4 किलोमीटर पर लीटर की है और गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा मिस फायर है, बहुत ज़्यादा। हमने इसका फोर्थ चेकअप करना है, इसकी एक एक चीज़ हमने चेक करनी है और आपसे शेयर करनी है। तो देखिए वीडियो से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको और अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखिए वीडियो। तो पहले कर लेते हैं इसको कंप्यूटर स्कैनिंग, मगर सामने कोई एरर शो नहीं हो रहा। तो करते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग। इसको कंप्यूटर में स्कैन किया है तो कोड इसने दिया है P2187 P0171 P0326 का। एक कोड जो है इसका सेंसर 1 का है, एक कोड इसका सिस्टम टू लीन का है, एक कोड इसका नॉक सेंसर का है। तो ये हम करें क्लियर, तो ये फॉल्ट हो जाता है क्लियर। पहले आपको दिखाना है कि जो मीटर में है इस टाइम कोई लाइट शो नहीं हो रही है। ये तीनों के तीनों जो साइन आ रहे हैं, इसकी वजह से इंजन साइन यहाँ आना चाहिए था मगर वो शो नहीं हो रहा। आप इनको करेंगे क्लियर तो ये क्लियर हो जाएंगे। आप ड्राइव करेंगे 2 किलोमीटर तो ये दोबारा आ जाएंगे और जब दोबारा जो कोड आएगा वो आएगा P0171 का। इन पे आज हम काम करेंगे और गाड़ी जो मिस फायर कर रही है उसके लिए हमने चेक करनी है इसकी इंजन कोयल। पहले वो चेक करते हैं उनके अंदर क्या मसला है। बहुत शॉर्ट है। ये तो लगी हुई है, टेप लगी हुई है। बंद कर दे गाड़ी। एक तो इंजन की बहुत आवाज़ है, दूसरा इसकी इंजन कोयल जो है वो शॉर्ट है। अब खोलते हैं इसके स्पार्क प्लग बाहर निकालते हैं। जैसे ही स्पार्क प्लग बाहर निकाला है तो आप देख रहे हैं कि वो अच्छा खासा ब्लैक है। ये भी ब्लैक है। बहुत एक्स्ट्रा फ्यूल ले रही है ये। ये भी ये चारों के चारों हुए हुए हैं इसके ब्लैक हैं। वही देखो ये भी शॉर्ट है। ये मिशन कोयल इसकी अच्छी खासी शॉर्ट है और जो कोड आया था पहला इसका P2187 का, वो ये निशानदेही करता है कि इसका इंजन खुला हुआ है या इसकी कहीं से एयर लीक हो रही है और इसका हेड गैस्केट क्रॉस हुआ है। तो आप देख रहे हैं इसका इंजन पहले रिपेयर हुआ है और हेड गैस्केट इसका डला हुआ है, काम इस पर हुआ है। ये जो स्पार्क प्लग की और ऑक्सीजन की हालत है ना, बिल्कुल ब्लैक हुआ है। इसका मतलब ये है कि फ्यूल इंजेक्टर जो है वो एक्स्ट्रा पेट्रोल दे रहे हैं इंजन को और वो डायरेक्ट ही फेंक रहे हैं, जिसकी वजह से ये हालत हुई है ऑक्सीजन सेंसर की। ऑक्सीजन सेंसर को अल्ट्रासोनिक करके इसको साफ़ किया है तो देखो साफ़ हो गया, आप देख रहे हैं। फिर इसकी कंटिन्यूटी चेक की है मल्टीमीटर पे तो ये काम कर रहा है। फिर हमने इसका खोला है मैप सेंसर, एयर इनटेक से बाहर निकाला है, अच्छी खासी उसकी बुरी हालत है, बहुत ज़्यादा गंदा हुआ है मगर है ठीक। जो ब्लैक हो रहे हैं ऑक्सीजन सेंसर और इसका जो क्या कहते हैं स्पार्क प्लग, वो इसकी वजह से नहीं है, ये ओके है। ऑक्सीजन सेंसर भी चेक किया है वो भी ओके है। तो इसका मतलब है फॉल्ट कहाँ पे है। तो असल कोड जो आ रहा है P0171 का वो जाता नहीं है, उसकी वजह से आपको इसका फ्यूल प्रेशर और फ्यूल इंजेक्टर जो है वो चेक करने चाहिए। तो चेक करते हैं इसके फ्यूल इंजेक्टर, अल्ट्रासाउंड कर लेते हैं इनको और टेस्ट कर लेते हैं इनकी क्या पोजीशन है। इनको चेक करना बहुत ज़रूरी है और इसकी जो सीलें हैं उनको चेक करेंगे, वो हार्ड तो नहीं है, क्रैक तो नहीं है, वो चेक करेंगे। फ्यूल पंप का जो प्रेशर है वो चेक करेंगे। तो ऑक्सीजन सेंसर बहुत ब्लैक हुआ है, कैटलाइटिक भी जो होगा उसको साफ़ करेंगे। तो ये सब चीज़ें हम लाजमी चेक करेंगे, सब चीज़ें चेक करते हैं और साथ साथ इसको आपके साथ शेयर भी करते जाते हैं। तो ये सारी जो है ये अल्ट्रासोनिक हो रहे हैं, इसके इंजेक्टर और इसकी स्पार्क प्लग ये हो गया माशाल्लाह। अब इनको हम टेस्ट कर लेंगे, चेक कर लेंगे, उसके बाद आगे चलते हैं। तो स्टेप बाई स्टेप एक एक चीज़ हम चेक करेंगे तो तब हमारा मसला हल होगा, गाड़ी स्मूथ होगी और प्लस फ्यूल कम लेगी। तो फ्यूल इंजेक्टर जो है वो हमने अल्ट्रासोनिक कर लिए हैं, स्पार्क प्लग हम लोगों ने अल्ट्रासोनिक किया है तो बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। तो इनको अच्छी तरीके से हम चेक कर लेंगे कहीं से क्रैक तो नहीं है।
ये जो इसकी ये होता है ना वाइट वाले जो ऐसा होता है, इस अगर क्रैक आ जाए ना तो तब भी गाड़ी बहुत ज़्यादा मिसफायर करती है। तो आपने ये आरामी चेक करना है। अब यहाँ पे जो है ना गाड़ी जो है ना एक्स्ट्रा फ्यूल भी ले रही है, कोड भी दे रही है, मिसफायर भी कर रही है, तो बहुत सारे मसले कर रही है। तो कोई चीज़ छोड़नी आपने नहीं है, तसल्ली करनी है। ये नहीं कि ऑक्सीजन सेंसर चेंज किया और भेज दिया जाए, ये मसला आपका हल हो गया, ऐसे नहीं। एक एक चीज़ आपने चेक करनी, तसल्ली करनी है, तब आप जो है वो मुकम्मल फ़ॉल्ट ख़त्म कर सकते हैं। अदरवाइज़ इस तरह आप जो है वो एक चीज़ करके तो आधी चीज़ें वहीं रह जाती हैं, इस तरह नहीं। अब हमने स्पार्क प्लग बाहर निकाल लिए हैं, इनको मशीन पे चेक कर लेंगे, टेस्ट कर लेंगे, ओके है तो इनको हम लगा लेंगे, फिट कर लेंगे और अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। फिर इसी तरह फ्यूज या ट्रम चेक कर लेंगे। तो एक चीज़ चेक करते हैं इसकी, चेक करते हैं। है कमज़ोर मगर स्पार्क ठीक है। यही लगाते हैं, चेक करते हैं। चेंज चलो ठीक है। इंजेक्टर इंजेक्टर तो ओके है। लीक चेक करते हैं। लीक भी नहीं है, ओके इंजेक्टर ठीक है। लाख 2.5 लाख चल गए, 2.5 लाख चल गई। क्या जी। चलो पहले साफ करो, सारा सारा साफ करके हाँ फिर बाहर निकालो उसको, हैं? ठीक है ना। टैंक साफ है जी जी। नरो वाह। ओए होए होए, बिल्कुल चौक हुआ है यार। बहुत शुक्रिया। करो साफ इसको, है ठीक ठीक है। ठीक। और फिर हाँ ये चलो जोड़े हैं सारा फ्यूल पम्प माशाल्लाह ओके है। अब गाड़ी हमने करनी है स्टार्ट और ड्राइव करनी है, फिर हम लोगों ने चेक कर ली है। इस टाइम जो है गाड़ी है स्टार्ट, और उसको स्कैन कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं कोई कोड तो नहीं है। गाड़ी स्टार्ट है, कोई मिसफायर नहीं कर रही है और ऑल ओके है, इस टाइम कोई कोड नहीं है। अब गाड़ी को हम ड्राइव करके चेक करते हैं कि उसके बाद क्या सूरत हाल है। आपने क्या करना है, ड्राइव के बाद गाड़ी का ऑक्सीजन खोलना है, बाहर निकालना है। जैसे ही हमने ऑक्सीजन खोला है, बाहर निकाला है, तो वो वहीं का वहीं है। फिर ब्लैक हो गया और कैटलाइटिक क्योंटि अच्छा खासा इसका चौक है, ये भी हम साफ़ कर लेंगे इसको कैट वाश लिक्विड से। मगर जो इसका फॉल्ट है वो वहीं का वहीं है। तो कैटलाइटिक को साफ़ करना यहाँ पे बड़ा ज़रूरी है, वरना इंजन और ज़ोर लेगा, क्योंकि अच्छा खासा कार्बन बन रहा है उसके अंदर। तो हमने इसका ऑक्सीजन चेक किया है डिटेल के साथ, तो वो उसकी जो रीडिंग है वो कभी आती है तो कभी नहीं आती है। तो लिहाजा हमने ये पूरे का पूरा जो सेंसर है ये हमने चेंज कर दिया है, एशिया कलर हमने चेंज कर दी है, तो अब इस फेयरिंग ख़त्म हो गई है। और जो इसका है जी ऑक्सीजन सेंसर ये हमने चेंज कर दिया है। चेंज करने के बाद गाड़ी को ड्राइव किया है तो गाड़ी ओके हुई है।
तो जब टुसान के अंदर और स्पॉटेज के अंदर ये कोड आ जाए P01 का, तो ऑक्सीजन सेंसर आप लाजमी चेंज करें। ऑक्सीजन सेंसर आपको चेंज ही करना पड़ेगा। तो ये होंडाई के अंदर ये कोड आता है तो ऑक्सीजन सेंसर का फॉल्ट होता है। आप चेक करेंगे कंटिन्यूटी सही शो होगी, मगर थोड़ा ड्राइव करने के बाद ये एरर देगा, अंदर इंजन सैन भी शो नहीं हो रहा। वला आलम इस गाड़ी में इसी तरह हो रहा है, अंदर इंजन सैन शो नहीं हो रहा। उसके बाद हमने गाड़ी ड्राइव की है, चेक की है, तसल्ली की है, ओके है। आप दोबारा उसको फिर हमने स्कैन किया है तो कोई कोड इसमें नहीं आ रहा है। आप देख रहे हैं ऑल ओके है, जिस तरह पहले चेक किया था उसी तरह माशाल्लाह दोबारा चेक किया है। ये इस गाड़ी के अंदर इतने मसले क्यों आए हैं? इंजन कोयल इसकी शॉर्ट है, हेड गैसकेट इसका जो है वो क्रॉस हुआ है, चेंज हुआ है, दोबारा रिपेयर हुआ है, ऑक्सीजन सेंसर इसका ख़राब हो गया है क्योंकि ये 2.5 लाख चली हुई है। फिर कहीं इसका टेम्परेचर हाई हुआ है, गर्म हुई है, फिर गैसकेट चेंज किया गया है। तो हम जो है ना उस कोड पे काम कर रहे थे P01, मगर ये हुंडई और स्पोर्टर के अंदर मुख्तलिफ है। इसमें फॉल्ट था, ऑक्सीजन सेंसर को हमने चेंज किया, काम मुकम्मल हो गया। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज़ पार्ट टाइम कैम करें, दूसरी पढ़ें। तो याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।